वेलकम फ्रेंड्स, होप यू आर वेल। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे ओ यू की डिफरेंट साउंड क्या है। मतलब वावेल ओ एंड यू जब एक साथ होते हैं तब हम उनको क्या पढ़ें। फर्स्ट साउंड आउ एज इन फाउंड। यहाँ पर ओ यू को आउ पढ़ा जाता है। फॉर एग्जाम्पल राउंड, ground, sound, mouse, house. Second sound of vowel OU. Long O as in four. यहाँ पर OU को O पढ़ा जाता है जो कि O की लॉन्ग साउंड है। फॉर एग्जाम्पल course, court, fort, etc. Third sound of OU as in you. यहाँ पर हम OU को ऊ पढ़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल टूर, ग्रुप। Fourth sound of OU, A as in country. For example, cousin, double. ये है OU की डिफरेंट साउंड। यहाँ पर सबसे कॉमन साउंड है आउ एज इन फाउंड। तो बच्चों को फास्ट साउंड आउ सिखाइए, फिर धीरे धीरे उनको फोर साउंड के बारे में सिखाइए। इस तरह से उनको सिखाने से वो जल्दी सीख पाएंगे और इंग्लिश रीडिंग एंड राइटिंग दोनों ही उनका अच्छा रहेगा। आई होप कि मेरी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी तो एक लाइक जरूर दीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए मेरे नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। फिर मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।